अनार के फायदे। 1. खून की कमी दूर करता है। अनार आयरन से भरपूर होता है, जो हीमोग्लोबिन बढ़ाने में मदद करता है। 2. दिल की सेहत के लिए अच्छा। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो कोलेस्ट्रॉल कम करके हार्ट को हेल्दी रखते हैं। 3. पाचन को सुधारता है। 4. इम्यूनिटी बढ़ाता है। विटामिन सी से भरपूर होने की वजह क्षमता को मजबूत करता है। 5. ग्लोइंग स्किन देता है। इसके एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन त्वचा को साफ और चमकदार बनाते हैं। 6. वजन घटाने में मददगार इसमें फाइबर होता है। 7. कैंसर से बचाव इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स कैंसर कोशिकाओं की ग्रोथ को रोकने में मदद कर सकते हैं। Health benefits with tuned Hindi.